भाई हारते हैं। Free Fire India is भाई एकदम लाइव भाई सामने तो बहुत तगड़ा प्लेयर है भाई। चलो भाई देखते हैं कौन जीतता कौन हारता है। भाई जीत चुका आपका भाई राउंड ये वाला भाई। भाई मैं जीत चुका आपका भाई राउंड। मैंने करवाया भाई, कोई माने नहीं रहा। हार गए। चलो कोई नहीं, अगले राउंड में हम लोग कमबैक करेंगे। मैं तो सोच रहा था 5-0 से हरा दूं, लेकिन कोई बात नहीं, अच्छा रहेगा 5-0 से। ये ले लेते हैं MP40, ठीक है भाई, और एक ले लेते हैं MG। चलो भाई फाड़ते हैं। लगता है 5-1 से जीतना है भाई। लाइक सब्सक्राइब कमेंट फॉलो। अगर आप लोग ने मेरा एक शॉट देखा होगा इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D में, जिसमें मैंने बस दिया था, अगर आप लोग मेरे 10,000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे, 100 सब्सक्राइबर हो जाएंगे, उस चैनल पे बोला था, तो मैं आपको अब भाई जीत चुके हैं। अगर भाई बंदे ने रिक्वेस्ट मांगा, मैच मांगा भाई। चलो भाई जी भाई, मिलते हैं कल। मेरा कल ब्लॉग आ जाएगा 2 बजे, ठीक है भाई, ठीक है भाई। चलो मिलते हैं। लाइक सब्सक्राइब फॉलो कमेंट